हेलो मम्माज एंड मम्माज के टिनी मिनीज, मैं हूं मीनाक्षी और स्वागत है आपका अपने चैनल हरिथवी बहल एंड मम्मा रॉक्स में। फ्रेंड्स, टाइटल देख के आज आप समझ गए होंगे कि हम आज बात करेंगे फीवर के बारे में, स्पेशली बच्चों में होने वाले फीवर के बारे में। फीवर क्या है, क्यों है, इसके क्या रीजंस हैं, इसके बारे में आज हम डिटेल में बात करेंगे। फ्रेंड्स, अगर दुनिया में कोई ऐसा बंदा है जिसके पास सारी पावर्स हैं, हर चीज़ से फाइट करने की पावर है, जिसके पास बच्चों की हर समस्या का सॉल्यूशन है, वो है उनकी मम्मा, माँ। इसीलिए बच्चे जो है वो अपनी मम्मा को सुपर मम्मा मानते हैं। हर बच्चा अपनी मम्मा को समझता है कि उसकी मम्मा जो है वो सुपर मम्मा है। जहाँ हरिथवी की भाषा में बोलें तो वो हमेशा बोलती है कि मेरी मम्मा सुपरमैन है। वो सुपर मम्मा नहीं बोलती, वो बोलती है कि मेरी मम्मा सुपरमैन है। तो दोस्तों, अगर मम्मा सुपर मम्मा है तो मैं समझती हूँ कि सुपर मम्मा को ये ज़रूर पता होनी चाहिए कि उसके बच्चे को होने वाला फीवर क्या होता है और उसके बारे में उसको डिटेल में पता ज़रूर होना चाहिए। तो दोस्तों, आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट, वीडियो अच्छा लगे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें। दोस्तों, फीवर क्या है? फीवर कोई बीमारी नहीं है, ये कोई ऐसी बड़ी समस्या नहीं है। मीन्स टू से ये अपने आप में एक बीमारी नहीं है, बल्कि ये एक संकेत है, एक सिम्टम है जो बताता है कि हमारी बॉडी के अंदर, हमारे बच्चे की बॉडी के अंदर कोई दिक्कत है, उसके इंटरनल सिस्टम में कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम है। ये उसे दर्शाता है। या सिंपल भाषा में बोले, मान लीजिए हमारे बच्चे के अंदर कोई प्रॉब्लम हो गई है, उसके इंटरनल कुछ प्रॉब्लम हो गई है, तो हमारे बच्चे की जो है इम्यूनिटी है वो उससे फाइट करती है। इम्यूनिटी जब फाइट करती है तो सिंपल भाषा में बोलें तो हमारी बॉडी का, हमारे बच्चे की बॉडी का जो है उस टाइम जोर लगता है और टेम्परेचर राइज होता है। दैट इज़ कॉल्ड फीवर। सो फीवर कोई बीमारी नहीं है, बल्कि हमारे अंदर होने वाली बीमारी को फीवर दर्शाता है। पहली बात तो ये। दूसरा, फीवर्स के क्या क्या रीजंस हैं? फ्रेंड्स, सबसे पहला जो फीवर का रीज़न होता है, टॉप मोस्ट रीज़न है, वो है वायरल इन्फेक्शन। वायरल इन्फेक्शन में बहुत सारी इन्फेक्शंस आती हैं। नंबर 1, आरटीआई इन्फेक्शन आ सकती है। बच्चे के रेस्पिरेटरी सिस्टम में इन्फेक्शन है, उसमें उसके गले में प्रॉब्लम है, उसके कान में प्रॉब्लम है, या उसको कुछ सांस लेने में दिक्कत हो रही है, या उसको खांसी हो रही है। ये सारे इंक्लूडेड हैं इस इन्फेक्शन में। इसमें ये भी आ सकता है जैसे मौसम चेंज होता है, तो मौसम चेंज होने पे बच्चों को दिक्कत होती है, स्पेशली सर्दी गर्मी, ऐसी जो है प्रॉब्लम्स बच्चों को फेस आती हैं। मॉनसून आ गया तब बच्चों को प्रॉब्लम आती है, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी थोड़ी कम होती है और वो अपने आप को इन चीज़ों में ढालने में उनका टाइम लगता है। तो मोस्टली उन केसेस में उनको जो है वो फीवर आता है। फ्रेंड्स, यहाँ समझने वाली बात क्या है? दिस इज सिंपल कि वायरल इन्फेक्शन है तो बच्चे को फीवर हो गया, लेकिन समझना इसमें हमें क्या है? इसमें समझने वाली बात यह है कि जब तक मैंने भी फीवर पे बहुत ज़्यादा सर्च नहीं की थी, तब तक मुझे भी ये चीज़ें नहीं पता थी। मैं ये समझती थी कि हाय हरिथवी को रात को बुखार हुआ, अब उससे सुबह ना खांसी भी हो रही है। मैं ये समझती थी कि पहले बुखार हुआ है, उसके रीज़न, उसके बाद उसकी वजह से जो है उसे खांसी हुई है। बल्कि दोस्तों, ऐसा बिल्कुल नहीं है। खांसी जो है अपना घर उसके अंदर पहले बना रही थी, उसकी वजह से उसके अंदर इन्फेक्शन हुई है, उसकी बॉडी ने उससे फाइट करना शुरू किया है और उसका टेम्परेचर राइज हुआ है। दैट्स वाई उसे फीवर हुआ है। ये चीज़ मैं सच में बोलूँ तो मुझे पहले नहीं पता थी। जब तक मैंने इसके बारे में पूरा सर्च नहीं किया, पूरा जाना नहीं, तब तक मुझे नहीं पता था। वॉमिट, वॉमिट है, हम बोलते हैं कि हाँ ये बच्चे को फीवर हो गया और उसके साथ ना उसे उल्टियाँ भी लग गई। ऐसा नहीं होता है। कोई ना कोई प्रॉब्लम हमारे बच्चे के अंदर हुई थी, उसने कुछ गलत मलत खाया था, कोई इन्फेक्शन है, चाहे उसे कोल्ड कफ की वजह से वॉमिट है, कुछ ना कुछ उसके अंदर प्रॉब्लम थी और उसकी बॉडी जो है उस प्रॉब्लम से फाइट कर रही थी। दैट्स वाई उसको फीवर आता है। ये जो है समझने वाली बात है इन चीज़ों में। नेक्स्ट, सेकेंड रीज़न, या बोल लीजिए सेकेंड किस वजह से जो है बच्चों को फीवर आता है, वो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से भी बच्चों को फीवर आता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन में कौन सी जो है इन्फेक्शंस इंक्लूडेड है? सबसे पहले तो यूटीआई इन्फेक्शन, यूरिन से संबंधित। हो सकता है बच्चे को कोई यूरिन में प्रॉब्लम हो रही है, उसने कोई पानी गलत पी लिया है या पानी का इंटेक कम हुआ है, उसके अंदर फ्लूइड की कमी हो गई है, यूरिन में इन्फेक्शन हो गई है। यूरिन लग के आ सकता है, यूरिन बहुत ज़्यादा आ सकता है, यूरिन कम आ सकता है, या यूरिन पीला आ रहा है। तो उन केसेस में क्या होता है कि अंदर इन्फेक्शन फैल जाती है और दैट्स वाई भी फीवर जो है बच्चों में आता है। उस केस में बच्चों में फीवर जो है बहुत ज़्यादा नहीं आता, वो 100 के आसपास ही रहता है। नेक्स्ट, इसमें इंक्लूडेड है निमोनिया जैसी बीमारियां, जिनमें फीवर जो है 102 को भी क्रॉस कर सकता है, तो वो भी जो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन में इंक्लूडेड है। नेक्स्ट इसमें आता है स्टमक।
हमारे डाइजेशन से संबंधित इन्फेक्शन हो सकता है। बच्चे ने कुछ गलत खा लिया है जो उसे डाइजेस्ट नहीं हुआ, उसकी आंत के साथ, इंटेस्टाइन के साथ वो चिपका रह गया है, वो डाइजेस्ट नहीं हुआ, वहीं पड़ा पड़ा सड़ गया, उसके अंदर इन्फेक्शन फैल गई, हमारे बच्चे की बॉडी ने उसके साथ फाइट करना शुरू किया और टेम्परेचर राइज हो गया और बच्चे को फीवर आ गया। फीवर जब आ गया, इट मीन्स ये मत समझो कि फीवर आ गया है तो झट से फीवर की जो है सिरप होती है, पैरासीटामोल, क्रोसिन, वो दे दी, वो भी होती है, वो देनी भी ज़रूरी है। लेकिन ये भी समझो कि हमारे बच्चे के साथ कौन सी गलती हुई है जो हमारे बच्चे के अंदर प्रॉब्लम क्रिएट की है और उस वजह से फीवर आया है, उस प्रॉब्लम को ज़रूर समझो। नेक्स्ट थर्ड जो है वो कॉमन सा है, वैक्सीनेशन से जो फीवर्स आते हैं, कुछ बच्चों में आते हैं, कुछ बच्चों में नहीं आते, कुछ बच्चों में बहुत ज़्यादा फीवर आ जाता है, कुछ को फील ही नहीं होता कि उनका वैक्सीनेशन हुआ है। तो ये थोड़ा आम सा है, इसको थोड़ा ज़्यादा सीरियसली नहीं लिया जाता। ये डॉक्टर एट दैट टाइम ही आपको बता देते हैं कि कौन से वैक्सीनेशन से फीवर आएगा, कौन से वैक्सीनेशन से फीवर नहीं आएगा। जब भी बच्चों को बहुत ज़्यादा हाई फीवर आता है तो उस केसेस में कैसे सिम्टम्स होते हैं, उसमें केसेस में ऐसे हो सकता है कि बच्चों के जो शरीर पे रेड रेड दाने हो सकते हैं, जिनमें हम आम पोश जो है लैंग्वेज में बोलते हैं, चिकन पॉक्स हो गई, जहाँ छोटी माता, बड़ी माता, ऐसे हमारे जहाँ जो बोला जाता है, वो भी बच्चों में जो फीवर आता है वो भी अंदर इन्फेक्शन होने की वजह से ही उनको ये सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। जो चिकन पॉक्स होती है, जो छोटी माता होती है, जब बड़ी माता होती है, जो भी हम इनको अपनी लोकल लैंग्वेजेस में भी कहते हैं, जो वो भी है, वो भी अंदर इन्फेक्शन होने की वजह से ही होती है। उसमें हमारा थोड़ा सा धार्मिक आ जाता है कि हम रिलीजियस हो जाते हैं, रिलीजियस इश्यूज मानने लग जाते हैं। वो भी करिए, अपना अपना धर्म भी देखना ज़रूरी है, लेकिन डॉक्टर को भी आपको उस केस में दिखाना जो है वो ज़रूरी है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट आता है हाउ टू रिकग्नाइज कि आपके बच्चे को फीवर है। सुनने में थोड़ा सा अटपटा लगेगा, लेकिन मेरे जैसी भोंदू मम्मा जो शुरू में बहुत पजल रही थी अपने बच्चे को लेकर के क्या कैसे करना है, उसके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है। सिंपली आप बच्चे को टच करके पता कर सकते हैं कि उसे फीवर है। नॉर्मल टेम्परेचर से वो ज़्यादा गर्म होगा, या उसके गाल जो हैं वो गर्म होंगे, रेड कलर के आपको दिखाई देंगे, या वो चिड़चिड़ा हो रहा है, या उसे ज़रूरत से ज़्यादा पसीना आ रहा है, मौसम के अकॉर्डिंग उसका जो कंडीशन नहीं है शरीर की, तो वहाँ समझ जाइए कि उसके साथ कोई ना कोई परेशानी, कोई ना कोई दिक्कत ज़रूर है। नेक्स्ट, कभी भी बच्चे को सिर्फ चेक करके, उसको सिर्फ टच करके आपने चेक कर लिया ये गर्म है तो उसको दवाई दे दो, चाहे आपने वो डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करा के रखी हो। नो, जब तक आप उसको थर्मोमीटर में चेक नहीं करते, उसका टेम्परेचर 99 से ऊपर नहीं जा चुका है 100 डिग्री तक, तभी डॉक्टर जो है बच्चे को मेडिसिन जो है प्रिस्क्राइब करते हैं, तभी वो सुजेस्ट करते हैं कि यहाँ पे उसको जो है फर्स्ट एड की डोज देनी है। अदरवाइज़ कभी भी सिर्फ टच करके कि बॉडी थोड़ी सी गर्म लग रही है तो इसको जो हमने फीवर की मेडिसिन रखी है वो दे दो, नो, नेवर, ऐसा कभी भी नहीं करना है।